अस्सलामुअलैकुम। दो बार चार बार बुजुर्ग है, ऐसे इसकी बेल बजती है। ये आवाज़ देख रहे हैं आप, ये बेल की आवाज़ है। ये मतलब कि अलार्म सिस्टम है। इसको बंद कर, इसको बंद कर। ये इसकी अलार्म सिस्टम की आवाज़ है। ये हमने अलार्म बंद कर दिया और ये बेल बंद हो गई। अलार्म लगाने का मकसद हमारा ये है, जिनके ब्रूडर्स में टेम्परेचर हाई होने की वजह से आग जल जाती है या बल्ब फट जाते हैं, टेम्परेचर नीचे आएगा तब भी अलार्म बजेगा, टेम्परेचर ऊपर जाएगा तब भी इस तरह का साउंड आएगा जो आप लोगों को सोए हुए भी जगाएगा। ठीक है जी।